ये सबसे पूरा इतना दूर ना आयल बार है, छोटा है, इस लीकेज भी आ जाएगा। तो ये गाड़ी हमारे पास आई है कंप्लीट रिस्टोरेशन के लिए। तो और भी सामान है, ये रहा इंजन, ये रहा चेचिस, ये इस गाड़ी का बाकी सामान यहाँ रखा हुआ है। ये सब चीज़ों को क्लीन करना है, और भी चीज़ें बहुत सारी हैं। देखिए पूरा अच्छे से क्लीन करना पड़ेगा, इसमें भी बहुत सारी गंदगी लगी हुई है। और इसमें आयल 3-4 जगह से यहाँ पर से लीकेज है। इसको पूरी तरीके से अपन पैकिंग करेंगे।